हेलो दोस्तों, हमारे पास ये वैगनर आई है और इसमें ओवर हीट होने की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। अभी चेक करेंगे गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है। हमने इसकी बैटरी चेंज करी है। बैटरी चेंज करने के बाद एक बार स्टार्ट करवा के देखते हैं। स्टार्ट करो। ये देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे सेल्फ ले रही है जैसे, ये ऐसे सेल्फ ले रही है जैसे कंप्रेशन ही नहीं बन रहा है बिल्कुल भी। एक बार फिर से मारना सेल्फ। ये देख सकते हैं बिल्कुल बेकार तरीके से सेल्फ ले रही, कंप्रेशन वगैरह नहीं बन रहा है। इसका मतलब इसका हेड हमें खोलना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाते हैं।